यह 300 है। इसमें क्या आवाज़ आ रहा है, टिक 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 टिक, वही आपको दिखाते कैसा क्या आवाज़ आ रहा है। तो चालू करते। यहाँ से आवाज़ आ रहा है, ये जो टिक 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 आवाज़ आ रहा है ना, ये अभी इसको यहाँ से एक 10 का बोल्ट दिख रहा होगा, ये खोल के इसको सेट करेंगे तो देखो आवाज़ बंद होता है। तो अभी 10 का बोल्ट खोल रहा हूँ मैं, खोल दिया है, लूज़ किया था। अभी इसका आवाज़ देखो चेंज होएगा, ये बढ़ गया फिर वो कम हो गया। अभी देखो कुछ भी आवाज़ नहीं आ रहा इसमें। अब इसको छोड़ दूंगा तो देखो आवाज़ आने लगता है। अभी इसको टाइट कर दूंगा, आवाज़ बंद हो जाता है। इसका ये पार्ट ख़राब है, चेन टेंशनर।